मिंटो ने मेरे मुंह और पेट की जलन और तेजाबियत को खत्म कर दिया है। इसे खाने के बाद मैं बहुत हल्का और सुकून भरा महसूस करता हूँ। मिंटो से मेरा कोलेस्ट्रॉल, यूरिक एसिड और ब्लड प्रेशर का मसला खत्म हो गया है। अब मैं बहुत हल्का और राहत भरा महसूस करता हूँ। मिंटो एक कुदरती और ताजगी बख्श जड़ी बूटियों का मजमुआ है जो हमारी सेहत और हजमे को बेहतर बनाता है। तो आज ही इसे अपने घर लाएं। अगर आप अपनी खोई हुई सेहत को वापस बहाल करना चाहते हैं तो आज ही मिंटो को इस्तेमाल करना शुरू करें। मिंटो बच्चों और बड़ों दोनों के लिए मुफीद है। इसे इस्तेमाल करें और फायदा पाएं।